दोस्तों आज मैं आप सबों को एक आयुर्वेदिक औषधि के बारे में बताने जा रहा हूँ। आपको किसी भी मेडिकल स्टोर या आयुर्वेदिक दुकान पे आराम से मिल जाएगा। दोस्तों अभी के समय में हमारे खान पान के साथ रहन सहन हमारे शरीर के अंदर जितने भी खासियत है वो सारे खासियत हमारे शरीर भूल गए हैं, उसे याद दिलाने की आवश्यकता है। दोस्तों कुछ साथियों ने हमें कमेंट करके पूछे हुए थे कि ठंड से हर घर घर सर्दी खांसी बुखार हो रहा है, इससे कैसे बचे। तो दोस्तों अभी का समय ठंड का है और ठंड से हमारे शरीर के ऊपर बहुत से बीमारियों का हमला होता है और हम लोगों को चाहिए कि शरीर में उन बीमारियों से लड़ने की क्षमता को जगावे। तो दोस्तों आज मैं जो बताने जा रहा हूँ ये बहुत सारे बीमारियों में फायदा करता है, जैसे कि साइनस, सर्दी, खांसी, गले की खराश, टॉन्सिल, तपेदिक जुकाम, टाइफाइड, निमोनिया, अस्थमा, फेफड़ों की खराबी, क्षय रोग, पसलियों का दर्द, बढ़े हुए पित्त को शांत करता है। सर्दी होने पर कोई इधर उधर की दवा खाने से छाती में कफ सूखकर जम गया हो, मुंह से कफ के साथ रक्त आना, साथ ही थोड़ा थोड़ा ज्वर रहना और खास करके रात के समय में ज्वर रहना, भूख न लगना आदि दोषों को मिटाकर बढ़े हुए पित्त को शांत करता है। शरीर की वो बीमारियां हैं जो हम सभी को बीमार कर सकती है। इस दौरान हम लोगों को कई बार सांस लेने में भी तकलीफ महसूस कराता है। एनीमिया, एंटी एलर्जी, माइग्रेन को कम करता है। तो दोस्तों आप सोचते होंगे कि इतने सारे बीमारियों का जो मैंने नाम लिया हूँ तो इन सब बीमारियों में कौन सा चीज है जो इतना फायदा करेगा। तो मैं बता दूं दोस्तों, ये आपको सितोपलादी चूर्ण नाम से जाना जाता है और ये सितोपलादी चूर्ण आपको डाबर, बैद्यनाथ, बहुत सारी कंपनी बनाते हैं, लेकिन हर जगह आपको डाबर और बैद्यनाथ का निश्चित तौर पर मिल जाना है। तो आप चाहे तो इसका सेवन सुबह, दोपहर या शाम में से किसी भी समय कर सकते हैं। आपका शरीर हर प्रकार की बीमारियों से लड़ने में सक्षम है। दोस्तों शरीर के अंदर हर रोग से लड़ने की क्षमता है, लेकिन क्या हमने उसे उसका काम करने दिया है? यदि नहीं तो जाहिर है कि हमने उसके काम में बाधा डाले हैं, उसका खामियाजा हमको भुगतना पड़ रहा है। दोस्तों सर्दी के मौसम में अगर हम सेवन करते हैं तो सर्दी, खांसी, बुखार के साथ साथ अन्य प्रकार के वायरस वाला बीमारी जो हमारे ऊपर हमला करने को तैयार है उससे वंचित रहेंगे। तो ये सितोपलादी चूर्ण में मिलाए कुछ नाम मैं बता दे रहा हूँ। मिश्री, वंशलोचन, पिपली, छोटी इलायची के बीज, दालचीनी, तांबा, पारा, चांदी, मेंगराज। सितोपलादी चूर्ण में मात्रा के हिसाब से बहुत सारे जड़ी बूटी मिलाए जाते हैं। दोस्तों इसे सेवन के लिए गाय का घी हो या भैंस का हो, लेकिन शुद्ध होना चाहिए, या फिर आप इसे शहद के साथ सेवन कर सकते हैं। कुछ चीजें ऐसी है जो आपको ध्यान रखना जरूरी होगा। दोस्तों सितोपलादी सेवन के 1 घंटा तक पानी का सेवन ना करें। सितोपलादी का सेवन पानी के साथ कदापि ना करें, भूल से भी पानी के साथ सेवन ना करें। सबसे बड़ी बात, सितोपलादी का सेवन खाली पेट भूलकर भी ना कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि अगर खाली पेट कीजिएगा तो आपको गैस बनने की शिकायत आ जाएगा। दोस्तों मात्रा आप चिकित्सक के सलाह से लें, कारण हर व्यक्ति का उम्र, उसका वजन, उसके शरीर में कितनी मात्रा होनी चाहिए ये मैं नहीं बता सकता। ये आप किसी चिकित्सक की सलाह से लें और फायदा अधिक होगा। सबसे बड़ी अहम बात, शुगर के पेशेंट को अपने चिकित्सक के सलाह से ही सेवन करना चाहिए, क्योंकि इसमें मिश्री की मात्रा अधिक होती है। तो दोस्तों जो शुगर के पेशेंट हैं उसे ना ही ले, अगर ले भी तो अपने चिकित्सक की सलाह से लें। गर्भवती माता हो या दूध पीता बच्चा हो, किसी को भी इसका सेवन करा सकते हैं। बस ध्यान रहे सितोपलादी चूर्ण का सेवन करें। पैरों और हाथों में जलन हो तो तापमान में गड़बड़ी है, आप सेवन गड़बड़ कर रहे हैं, तो आप तुरंत चिकित्सक की सलाह लें। दोस्तों ये सलाह केवल जानकारी के लिए दे रहा हूँ, मैं पेशेवर चिकित्सक नहीं हूँ। कोई विशेष के लिए आप चिकित्सक से परामर्श जरूर लें। इतना ही करके दोस्तों मैं आपसे अलविदा चाहता हूँ। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।